आरआरबी रेलवे एनटीपीसी परीक्षा 2019 छात्रों द्वारा सबसे बड़ा सवाल पूछा जा रहा है कि आरआरबी एनटीपीसी की एग्जाम कब से स्टार्ट होगी। तो दोस्तों आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। रेलवे एनटीपीसी परीक्षा 2019 की तैयारी करें तो आप सभी के लिए सबसे बेस्ट बुक अवेलेबल हो चुकी है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहाँ से आप बुक को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। जी दोस्तों बहुत अच्छी बुक है और मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको इसी बुक से देखने को मिलेंगे। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, वहां से आप बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है। जी दोस्तों, अगर आपने रेलवे एनटीपीसी के ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट के 35,000 प्लस पदों के लिए आवेदन किया है तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट आई है। रेलवे एनटीपीसी के सीबीटी फर्स्ट एग्जाम के लिए एडमिट कार्ड कब जारी किए जाएंगे, पासिंग मार्क्स कितने, पूरी की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी तक जानकारी पहुंच सके। रेलवे एनटीपीसी सीबीटी एग्जाम के लिए एडमिट कार्ड कब जारी किए जाएंगे, पासिंग मार्क्स कितने, पूरी की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों आरआरबी ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया था कि रेलवे एनटीपीसी की एग्जाम पैरामेडिकल स्टाफ की एग्जाम होने के तुरंत बाद आयोजित कराई जाएगी। और जैसा कि आप सभी को पता है, पैरामेडिकल स्टाफ की एग्जाम सेकंड वीक ऑफ जुलाई आयोजित कराई जाएगी और उसके तुरंत बाद आरआरबी एनटीपीसी की एग्जाम स्टार्ट होगी। दोस्तों सीबीटी 1 परीक्षा का पैटर्न आप देख सकते हो। यहाँ पर 100 सवाल पूछे जाएंगे, 90 मिनट का आपको समय दिया जाएगा। सबसे ज्यादा सवाल जनरल अवेयरनेस से 40 सवाल आएंगे, रीजनिंग से 30 सवाल आएंगे, मैथ से 30 सवाल आएंगे और सभी सवाल एक एक नंबर का होगा। और दोस्तों सबसे ज्यादा फोकस आपको करना है जनरल अवेयरनेस के ऊपर। और दोस्तों जनरल अवेयरनेस के लिए सबसे बेस्ट बुक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों सीबीटी 1 परीक्षा में निगेटिव मार्किंग होने वाली है। 3 सवाल गलत करने पर आपका 1 अंक काटा जाएगा। और दोस्तों आप अपने ई एडमिट कार्ड साथ ही साथ अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यूनिवर्सल लिंक मिल जाएगा, जहां पर आपको अगर आप किसी भी बोर्ड के कैंडिडेट एक सिंगल क्लिक से आप अपना ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर पाएंगे। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के अधिकारी अंगराज मोहन ने अभी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी दी कि 25 जुलाई 2019 को आरआरबी एनटीपीसी की एग्जाम स्टार्ट होगी।